हाय फ्रेंड्स, इंडिया की फार्मेसी यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा फिक्स कॉफ जेल्स का रिव्यू। दोस्तों, मार्केट में मिलने वाली ये लाल कैप्सूल बहुत ही मशहूर है। बहुत सारे लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं और सच में ये बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का कॉफ जेल है, यानी कि कैप्सूल है सॉफ्ट जेलेटिन। दोस्तों, इसके यूजेस के बारे में बात करेंगे, इसका रोल क्या है इसके बारे में बात करेंगे। इसका डिटेल रिव्यू मैं आपको देने वाला हूँ। फिक्स कॉफ जेल में क्लोरफेनिरामिन मैलेट है, यानी कि इसे सीपीएम कहते हैं, डेक्स्ट्रोमिथार्फन है और फेनिलेप्रिन है। यानी कि यह प्रोडक्ट जो है आपके लिए बहुत काम का है। अगर आप परेशान हो ड्राई कफ के कारण, सूखी खांसी के कारण, कॉमन कोल्ड, छींक आ रही है आपको, स्नीजिंग या फिर नसल कंजेशन है, आपका नाक जाम है, ब्लॉक नोज से परेशान है या फिर नसल कंजेशन से परेशान है, तो ऐसे कंडीशन में ये फिक्स कॉफ जेल बहुत ही काम की कैप्सूल है। ये आसानी से आपको सभी मेडिकल स्टोर्स में मिल जाएगी। कुल मिलाकर देखा जाए तो ये बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का फॉर्मुलेशन है। नसल डिकंजेस्टेंट है, एंटी एलर्जिक है, एंटी टसिव है, यानी कि कफ का इलाज करने के लिए बेहतरीन ऐसी यह कैप्सूल है। एंटी एलर्जिक कैप्सूल है। दोस्तों, एमक्योर द्वारा निर्मित ये बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट आप ज़रूर खरीद लेना। कॉस्ट है 69 रुपीज़। ये एमआरपी के कम रेट में बेचा जाता है। यह एमक्योर फार्मास्यूटिकल का प्रोडक्ट सच में बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट है। आपको सुबह शाम एक एक कैप्सूल लेनी है। दोस्तों, यह फिक्स कॉफ जेल रिजल्ट में बेमिसाल ऐसा प्रोडक्ट है। इसे लेने के बाद आपका गला ठीक हो जाएगा। आपको अगर एलर्जी है तो एलर्जी से आप निजात पाओगे। फिक्स कॉफ जेल किसी भी मेडिकल स्टोर से पा सकते हो। इसे आप डॉक्टर की सलाह से भी ले सकते हो। ये ओटीसी प्रोडक्ट है, मालूम है, मगर डॉक्टर की सलाह से लेना फ़ायदेमंद साबित होगा। फिक्स कॉफ कैप्सूल आपको 2 बार लेनी है, सुबह शाम लेनी है। इसके साथ में आप कोई भी एंटीबायोटिक ले सकते हो। ज़रूरत है तभी एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो दी हुई जानकारी पसंद आती है तो लाइक शेयर करना ना भूलिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।